नमस्कार दोस्तों। तोता एक ऐसा पक्षी जिसे हर पक्षी प्रेमी अपने घर में रखना चाहता है। यही नहीं, इसे कई लोगों ने अपने घर में रखा भी होगा। हरे रंग का प्यारा सा ये पक्षी अपनी आवाज से हर किसी को थोड़ा हैरान और थोड़ा परेशान भी करता है। हिंदू धर्म में तोते को समृद्धि का प्रतीक माना गया है। मान्यता है कि तोता घर में होने वाली शुभ और अशुभ बातों को पहले से ही भांप लेता है, लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में तोता पालना अशुभ माना जाता है, क्योंकि ये नकारात्मक ऊर्जा को अपनी तरफ आकर्षित करता है। दूसरी तरफ वास्तु ये भी कहता है कि घर में तोते की फोटो लगाने से आपको फायदा मिलेगा। अक्सर ये भी देखा जाता है कि लोगों के घरों में पालतू तोता होता है, लेकिन वो इसके कारण होने वाले नुकसान से अनजान रहते हैं, जो उन्हें मुसीबत में डाल सकता है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताएंगे तोते से मिलने वाले शुभ और अशुभ परिणामों के बारे में। तो आइए सबसे पहले जानते हैं तोते के शुभ परिणाम कैसे मिलते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में तोते की तस्वीर या फिर पोस्टर लगाना बहुत ही शुभ होता है। आप चाहें तो इसे अपने बच्चे के कमरे में भी लगा सकते हैं। इससे बच्चों का मन पढ़ाई में लगता है, साथ ही उनकी स्मरण क्षमता में भी इजाफा होता है। वहीं तोते की तस्वीर घर के बेडरूम में लगाने से प्यार, आपसी व्यवहार, आयु और सौभाग्य बना रहता है और इससे घर के प्रत्येक व्यक्ति को फायदा होता है। फेंग शुई में बताया गया है कि पति पत्नी अपने कमरे में तोते का चित्र लगाते हैं तो उनके प्रेम संबंधों में मधुरता आती है। अगर आपके घर में हर समय निराशा, दरिद्रता और बीमारी का वास रहता है तो तोते की तस्वीर लगाने से जल्दी ही फायदा मिलता है। तो अगर आप तोते की तस्वीर अपने घर में लगा रहे हैं तो उत्तर दिशा में लगाएं। दोस्तों, ये तो थे तोते की तस्वीर घर में लगाने के फायदे। अब हम आपको बताएंगे तोता पालने को लेकर कुछ सावधानियां, जिसे जानना बहुत ही जरूरी है, वरना आपके घर की तरफ वास्तु दोष आकर्षित होने लगता है। तो आइए जानते हैं। वैसे तो शास्त्रों में किसी भी पशु पक्षी को घर में कैद कर रखना पाप है। ऐसा ही तोता पालना और उसे पिंजरे में बंद करके रखना भी गलत होता है। ये आपके जीवन में दुर्भाग्य और बर्बादी का कारण बन सकता है। पिंजरे में तोता बंद करने के संबंध में कहा जाता है कि यदि वो खुश नहीं रहते तो आपको बद्दुआ देते हैं और आपको इसके दुष्प्रभाव भुगतने पड़ते हैं। ज्योतिष की माने तो राशि के अनुसार इसका प्रभाव पड़ता है। ऐसे में किसी के लिए तोता पालना शुभ हो सकता है तो किसी के लिए अशुभ। तोता पालने से पहले किसी ज्योतिष से सलाह अवश्य लें। कहते हैं कि तोते के रंग बिरंगे पंख का संबंध पृथ्वी, अग्नि, जल, लकड़ी और धातु से होता है और घर में रंग बिरंगे पंख वाले तोते का चित्र इन तत्वों की कमी को दूर करता है। इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।